نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار عثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون معزز سامعین کرام اللہ رب العزت کی تعریف و توصیف کے بعد درود و سلام نازل ہوں اس ہستی اقدس و مقدس پہ جن کا نام نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ خوشی اس بات کی ہے کہ مجھے یہ موقع ملا کہ میں آپ لوگوں کے سامنے ایک طالب علم کی حیثیت سے حاضر ہوا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ جو میں کچھ کہوں آپ اس کو بغور سنیں اور جب یہاں سے اٹھ کر کے جائیں تو کچھ اس پر عمل بھی کریں۔ اللہ رب العالمین سے ہی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کے اس بیٹھنے کہنے اور سننے کو قبول فرمائے۔ جو میں نے قرآن کی آیتیں پڑھی ہیں اس سے بالکل بات واضح ہو جاتی ہے کہ میں کس موضوع پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں، لیکن اس سے پہلے بنیادی چیزوں کو سمجھنا ضروری ہے کہ لوگ اس چیز میں کیوں مبتلا ہوتے ہیں۔ سود بہت مشہور ہے، عام ہے، اس میں کوئی شخص بچا ہوا نہیں ہے۔ تو آپ یہ سمجھیں کہ مال، یہی مال جو ہے جس کی وجہ سے لوگ اس میں ملوث ہوتے ہیں۔ مال امام حیات ہے، ضروریات زندگی کی تمام چیزوں کو اسی سے جو اسی سے پوری ہوتی ہے۔ انسان کا گزر بسر مال ہی سے ہوتا ہے، اگر مال نہ ہو تو انسان کی زندگی جو ہے بیکار ہو جائے، پریشان ہو جائے، زندگی گزار نہیں سکتا وہ قاعدے سے۔ اور فطری طور پر بھی انسان جو ہے اپنے اندر مال کی محبت رکھتا بھی ہے، فطری طور پر اس کے اندر مال کی محبت ہوتی ہے اور اسی مال کے حصول کے لیے جد و جہد بھی کرتا ہے، کوشش بھی کرتا ہے، رات دن ایک کرتا ہے، جہاں تہاں جیسے تیسے اس کوشش ہے اس کی کہ مال آئے۔ اور فطری طور پر مال کو خرچ کرنے میں انسان بخیل بھی ہوتا ہے، فطری طور پر محبت بھی کرتا ہے اور فطری طور پر مال کو خرچ کرنے میں بخیل بھی ہوتا ہے۔ اور مال کی حفاظت بھی شریعت میں مشروع ہے کہ آپ مال کی حفاظت کریں۔ اگر انسان اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے بحالت مظلومیت اگر اس کو قتل کر دیا جائے، مار دیا جائے، تو شہید کے درجے میں پہنچ جاتا ہے۔ لیکن مال اللہ رب العالمین کی ایک عظیم نعمت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ مال بہت بڑا فتنہ بھی ہے۔ نعمت کے ساتھ، ضروریات زندگی کے ساتھ، فطری طور پر محبت کے ساتھ
بخالت کے ساتھ ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ جو ہے مال جو ہے بہت بڑا فتنہ بھی ہے اور مال ہی کی وجہ سے انسان بڑی بڑی مشکلات سے دوچار ہوتا ہے مال ہی کی وجہ سے جنگ و جدل خوریزی فسادات ہوتے ہیں مال ہی کی وجہ سے نہ جانے دنیا میں کتنے مسائل سے لوگ دوچار ہوتے ہیں اور اگر کہا جائے تو مال ہی کی وجہ سے لوگ کفر اور شرک تک میں بھی مبتلا ہو جاتے ہیں اگر یہ مال کو ہٹا دیا جائے تو یہ جو ہمارے ملکوں میں ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش نیپال بھوٹان سری لنکا جتنے بھی ممالک ہیں جس کو آپ جانتے ہیں عام طور سے ہمارے علاقوں میں تو یہ مال ہی کی وجہ سے ملوث ہوتے ہیں اگر مال ہٹا دیا جائے تو یہ عرس میلے ٹھیلے نیاز فاتحہ فانی چہلم دسواں بیسواں ساری چیزیں ختم ہو جائے گی چونکہ ایک مولوی ایک ڈھکوسلے باز مولوی یا اسی طرح سے ایک ایسا مولوی جو لوگوں کو دھوکھا میں رکھ کر کے راہ پر لگا دیتا ہے صرف مال کی وجہ سے وہ علم النبی پڑھنے آئے گا تو پیسہ لے گا فری میں نہیں آ سکتا ہے آپ کے یہاں نیاز فاتحہ کرنے آئے گا تو پیسہ چاہیے اس کو جہاں بھی جائے گا مال اصل شے ہے مال مال ہی کی وجہ سے دنیا میں ساری چیزیں ساری فساد انسان حتیٰ کہ غلط راستے پر چلا جاتا ہے لیکن اگر وہی مال صحیح طریقے سے صحیح ڈھنگ سے رکھا جائے خرچ کیا جائے وہی مال اگر صحیح طریقے سے اس کو برتا جائے تو اس سال کی رحمت بھی ہے اللہ رب العالمین نے سورۃ تغابن میں بیان فرمایا ہے آیت نمبر 15 میں انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم اللہ تعالیٰ ایک طرف فرما رہا ہے کہ مال اور اولاد فتنہ ہے اور ایک طرف کہہ رہا ہے کہ یہ بہت بڑا اللہ کے پاس اجر بھی ہے کیوں ایک طرف فتنہ ایک طرف اجر مقصد کیا ہے کہنے کا اللہ کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہی انسان اپنے مال کو صحیح طریقے سے صحیح ڈھنگ سے خرچ کرے صحیح طریقے سے اللہ کے راہ میں خرچ کرے زکات کی ادائیگی کرے صدقہ دے خیرات دے اے مدرسوں میں یتیم خانوں میں صحیح ڈھنگ سے جہاں مقام اس کا ہے اس مقام پر اگر وہ خرچ کرتا ہے تو اس کے پاس اس کے لیے اللہ رب العالمین کے پاس بہت بڑا اجر ہے اللہ رب العالمین کے ہاں اس کے لیے بہت بڑا اجر اور بہت بڑا ثواب کا کام ہے اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی خوشنودی کے لیے اپنے مال کو خرچ کر رہا ہے لیکن اگر یہی مال انسان خراب جگہوں پہ استعمال کر رہا ہے جیسے مثال کے طور پر آپ بہت ساری جگہوں پہ استعمال کرتے ہیں جیسے سینما میں ٹی وی میں بیڑی میں سگریٹ میں اور نہ جانے کن کن چیزوں پر آپ جو ہے خرچ کرتے ہیں تو آپ کے لیے وہ بال جان بھی ہے اور یہ آپ کے لیے فتنے کا سبب بن سکتا ہے اسی طرح سے اولاد کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے یہاں پر کہ اولاد بھی فتنہ ہے یہی اولاد اگر آپ اولاد کی اچھی تربیت کرتے ہیں اچھے راستے پر لا کے کھڑا کر دیتے ہیں قرآن کی تعلیم دیتے ہیں حدیث کی تعلیم دیتے ہیں اسی اولاد کو آپ اچھے راستے پر لا کر کے اللہ اور رسول کے راستے پر لا کر کے کھڑا کر دیا آپ نے جس کی وجہ سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں جس کی وجہ سے لوگ قرآن و سنت کا پیغام سنتے ہیں اور سناتے ہیں وہی اولاد آپ کے لیے اجر عظیم ہے اللہ کے نزدیک بہت بڑا ثواب آپ کو ملے گا اور اسی اولاد کی اگر آپ نے تربیت نہیں کی وہی اولاد آپ کی جو ہے غلط راستے پہ چل پڑی میں بارہا کہتا ہوں بہت سارے دروس میں کہ ہمارے بہت سارے بھائی کیا ہوتے ہیں کہ اپنے مال کو صرف منتھلی کا پیسہ آیا تنخواہ ملی سیلری ملی اور جا کر کے ویسٹرن یونین میں راجہی بینک میں تلی منی میں پیسہ بھیج دیتے ہیں کبھی ان کو یہ گوارہ نہیں ہوتا ہے کبھی ان کو یہ توفیق نہیں ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں سے یہ بھی سوال کر لیں کہ بیٹا میں ہر مہینے پیسہ بھیجتا ہوں کبھی پوچھ لیا کریں کہ آپ نماز پڑھتے ہو کہ نہیں پڑھتے ہو قرآن پڑھتے ہو کہ نہیں پڑھتے ہو مسجد جاتے ہو کہ نہیں جاتے ہو ماں باپ کا کہنا مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو کبھی بہت سارے اولاد بہت سارے والدین موجود ہو گئے یہاں بس ان کا کام ہے مہینے میں پیسہ ملا پیسہ بھیج دیا خلاص اللہ رب العالمین نے جو سورہ تحریم میں بیان فرمایا نا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا اے لوگو خود بھی اے لوگو جو ایمان لائے خود بھی جہنم کی آگ سے بچو اور اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ آپ چھٹی نہیں پا سکتے ہیں اللہ کے یہاں کہہ کر کے اللہ میں کیا کر سکتا ہوں میں ذمہ دار نہیں ہوں اللہ نے حکم دیا ہے مومنوں کو خاص طور سے انسانوں کو خطاب نہیں کیا اللہ نے مومنوں کو خاص طور سے حکم دیا ہے یہ خود بھی بچو جہنم کی آگ سے اور اپنے اہل عیال کو بچاؤ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اگر مال بھیجتے ہیں روپیہ بھیجتے ہیں پیسہ بھیجتے ہیں تو ہماری ذمہ داری ہے کہ جن لوگوں کی کفالت آپ کر رہے ہیں چاہے وہ بیوی ہو والدین ہو بچے ہو جو بھی
आपके घर में जिनकी किफालत आपके जिम्मे है उनसे आपका ये हक बनता है कि आप उनसे पूछें, सवाल करें कि हमारा कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे माल का ज़िया हो रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे माल का इस्तेमाल गलत जगह पे हो रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारा माल ऐसे उड़ाया जा रहा है। ना नमाज, ना रोजा, ना ज़कात, ना फर्ज, कोई चीज नहीं है, बस पैसा भेजते गए, उठाते गए, उड़ाते गए, अपनी जरूरियात जिंदगी को पूरी करते गए और आप किसी कहीं के भी नहीं रहेंगे, ना यहाँ के, ना दुनिया के, ना आखरत के। इसलिए हमारी जिम्मेदारी है कि अगर माल हम बेचते हैं तो उन औलाद से, उन अपने घर वालों से ये हमारी जिम्मेदारी कि हम पूछें। अगर ये सही रास्ते पे चल पड़े, अगर ये सही ढंग पे चले, नमाज पढ़े, रोजा रखे, दीनी तरबियत, दीनी तालीम हुई, तो यही आपके लिए अजर अज़ीम बन सकता है, वरना खसारा के अलावा कुछ नहीं हो सकता है। तो आप इस बात को नोट कर लें कि हमारी और आपकी जिम्मेदारी है कि हम अगर घर पे पैसा भेजें तो उस माल का हम जो है इस्तेमाल जो होता है हमारे घर पर उसकी निगरानी करें, वरना हमारे लिए खसारों घाटे के अलावा कोई चीज नहीं हो सकती है। बहरहाल इंसान माल और औलाद का सही इस्तेमाल करेगा तो अजर अज़ीम है, गलत इस्तेमाल करेगा तो उसके लिए फितना है और मुसीबतों परेशानी ही बढ़ सकती है। लेकिन अगर इंसान माल को कमाने में इत्तेदार अख्तियार करता है, इत्तेदार का रास्ता, बीच वाला रास्ता, बिल्कुल तो हलाल यानी हलाल तरीके से माल हासिल करता है इत्तेदार के साथ, नाजायज तरीके को बरोए कार नहीं लाता है, नाजायज तरीके को नहीं अपनाता है, हलाल तरीका जो उसका है उसी तरीके से वो लाता है और गलत रास्ते से बच जाता है, नाजायज रास्ते से अपने आप को बचाए रखता है, तो ये है माल उसके लिए जो फितना और वबाल और अजाब था उसके लिए अजर अज़ीम हो सकता है अगर इत्तेदार का रास्ता वो अपनाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में बयान फरमाया है जो सुनन तिर्मिज़ी की रवायत है, अल्लाह रब्बानी ने इस हदीस को सही करार दिया है। कहा अल्लाह के रसूल ने, इन्न लिकुल्लि उम्मतिन फितना व फितनतु उम्मती अल-माल, हर उम्मत में क्या है, कोई ना कोई फितना था। हर उम्मत में जितनी भी उम्मतें आई है, जिस जो भी पिछली उम्मतें गुजर गई हैं, और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मेरी उम्मत में सबसे बड़ा फितना क्या है, माल है। सबसे बड़ा फितना उम्मत मुहम्मदिया में माल है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त सहाबे किराम को खिताब करके फरमाया था जब सहाबे किराम हालते फक्र फाका में थे, तंग दस्ती में थे, जब सहाबे किराम ऐसे वक्त से गुजर रहे थे जब उनके पास कोई चीज नहीं थी, खाने पीने की नहीं थी, बड़ी जिंदगी जो है कठिन हो गई थी, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था जिसको बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, इन्नी लस्तु अख्शा अलैकुम अन तुशरिकु, मैं इस बात से खौफ नहीं करता हूं, नहीं डरता हूं कि तुम अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराओगे, लेकिन डर किस बात का है, वलाकिन अख्शा अलैकुम अलैकुमुद्दुनिया अन तनाफसूहा, डर इस बात का है कि इस दुनिया में तुम इस तरह घुस जाओगे, इस तरह से माल में चले जाओगे, इस तरह से इसमें तुम लतपत हो जाओगे कि तुम सारी चीजों को भूल जाओगे, दीन क्या है, इस्लाम क्या है, कोई चीज तुम्हारे नजदीक नहीं रह जाएगी। और दूसरी बात अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, वलाकिन अख्शा अलैकुम दुनिया अन तनाफसू फीहा व तक्तुलू फतुहलिकू कमा हलकम काना कब्रुकुम, कि तुम माल और दौलत के हुसूल की तड़प तुम्हारे अंदर ऐसी लगेगी कि तुम जो है एक दूसरे को हलाक करना शुरू कर दोगे, एक दूसरे को कत्ल करना शुरू कर दोगे और इस तरह से हंगामा बर्पा हो जाएगा। तो ये माल ही असल चीज है जो हमें सूद तक पहुंचाती है, जो हमें उस जगह ले जाती है जिसकी बाबत कुरान ने भी हदीस में भी बहुत सारी वईदें आई हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में बयान फरमाया कि ला यातियन्ना अलन्नास ज़मानुन ला युबालिल मर बिमा अखदल माल अम्मन हलाल औ अम्मन हराम, एक जमाना ऐसा आएगा उम्मत मुहम्मदिया पर कि लोग यही नहीं फर्क कर पाएंगे कि जो माल मेरे पास आ रहा है वो हलाल का या हराम का है, एक जमाना ऐसा आएगा। अब आप गौर करें, फिक्र करें, दुनिया पे निगाह उठा करके देखें, इस दुनिया में बहुत कम लोग आपको ऐसे मिलेंगे जिनकी आमदनी, तिजारत, मुआमला या जो है कोई भी शक्ल हो इसकी, सूद की नजासत से, गंदगियों से लोग पाक नहीं है। इस वसी वाली इस दुनिया में, इतनी बड़ी दुनिया है आप देख रहे हैं, इसमें उठा करके निगाह, कोई अपने आप को भी नहीं कह सकता है कि मैं इस वबाल से महफूज हूं या इस वबाल से बचा हुआ हूं, कहीं ना कहीं उसको
हवा लग गई है जो इस बीमारी में मुब्तला हो गया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी भी शरीयत में सूद को हलाल करार नहीं दिया था। जो भी शरीयतें आई इससे पहले सब में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई भी शरीयत जो है इससे बच नहीं सकी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौरात देख लीजिए, इंजील उठा के देख लीजिए, कोई भी आसमानी किताब उठा कर देख लीजिए और आपने कहीं भी अल्लाह ताला ने नहीं कहा कि सूद हलाल है। और कुरान करीम में तो बहुत ही ज्यादा वाज़ह आयतें मौजूद हैं, बहुत ज्यादा वाज़ह आयतें मौजूद हैं सूद की हिल्लत जो हुर्मत के बारे में। आप देखें यहूदियों ने तो तौरात ही को बदल दिया, यहूदियों ने तौरात को बदल करके सूद की आयत जो थी खासतौर से उसको तब्दील कर दिया। और यहूदी दुनिया की पहली ऐसी कौम है जिन्होंने सूद को हलाल करार दिया। सबसे पहली चीज, बुनियादी चीज अगर आप देखेंगे तो यहूदियों ने ही सूद को हलाल करार दिया और उन्होंने आयत को तब्दील कर दिया और बदल दिया। लेकिन जब इस दुनिया पर अंग्रेज साम्राज्य मुसल्लत हुए, उन्होंने अपने पंजे को जब गाड़ा दुनिया पर, जब उनकी हुकूमत आई तो उन्होंने सूदी कारोबार को इस तरह फरोग दिया, इस तरह बढ़ाया कि रफ्ता रफ्ता इसका रैकेट ऐसा बिछा, ऐसा जाल बिछ गया कि फर्द क्या, जमात क्या, मिल्लत क्या, मुल्क क्या, मुआशरा क्या, तमाम जगहों पर पहुंच गई। कोई इस बीमारी से बच नहीं सका, इन्होंने ऐसा जाल बिछा दिया। बहरहाल की जो आयतें पढ़ी आपके सामने आए उसका तर्जुमा देख के अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन आयतों में क्या बयान फरमाया है। ये सूरह बकरा की आयतें हैं 275 से लेकर 279-280 तक मैंने आपके सामने पढ़ा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या कहा है खास तौर से सूद के ताल्लुक से आयत। अल्लाह ताला फरमाता है औऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम अल्लदीना याकुलूना रिबा ला यकूमूना इल्ला कमा यकूम अल्लदी यतखब्बतुश शैतानु मिनल मस। सूदखोर जो होंगे, सूदखोर यानी सूद खाने वाले जो होंगे, वो नहीं उठेंगे मगर इस तरह से जिस तरह से कि शैतान ने उसको छू करके खबती बना दिया हो। शैतान अगर किसी को छू लेता है तो आप देखें दुनिया में देख लीजिए, अगर किसी को शैतान लग जाता है, शैतान नासे पकड़ लेता है, कहते ना जिन्नात पकड़ लिया, शैतान पकड़ लिया, किस तरह से उसकी हालत हो जाती है आप देख ही सकते हैं। लेकिन जब ये अपने कयामत के दिन अपनी कब्र से उठेंगे तो लड़खड़ाते हुए उठेंगे, ऐसा लगेगा जैसे शैतान ने इनको छू लिया है, शैतान इनको खबती बना दिया है। और क्यों लड़खड़ाते हुए उठेंगे, इसलिए कि जब ये कब्र से उठेंगे तो इनका पेट बहुत बड़ा होगा, पेट जो है बहुत बड़ा होगा। आप दुनिया में देखिए जिसका पेट बड़ा होता है उसकी क्या शक्ल होती है और क्या हयात होती है, उसको चलने में, बैठने में, बाथरूम में कितनी उसको मुश्किलें और दिक्कतें पेश आती हैं। शैतान उसको छूने अलग चीज है और दूसरा पेट भी उसका बहुत बड़ा होगा, क्योंकि उसके अंदर जो है एक रिवायत में आता है कि बड़े बड़े सांप होंगे जो उसके पेट के अंदर बैठे हुए होंगे। सूदखोर जो होगा वो नहीं उठेगा मगर ये कि शैतान ने उसको खबती बना दिया हो छू करके। अब सोचे आप शैतान जब कयामत के दिन उठेगा तो लड़खड़ाता हुआ उठेगा, और कयामत के दिन जब वो उठेगा अपनी कब्र से तो हर कोई उसी की तरफ उठा के निगाह देखेगा। यह कलामत होगी पेट बड़ा होना, लड़खड़ा करके चलना, शैतान की तरह शैतान को छू लेने का मतलब यह कि इस तरह चलेगा कि पूरे मैदान महशर के लोग उसी की तरफ उठा करके निगाह देखेंगे। अच्छा ये फला रहा है, अच्छा ये सूद खाया करता था, सूदी कारोबार किया करता था, हाँ ये फला बंगाली भाई, हिंदी भाई, पाकिस्तानी भाई, ये पर्चे बांटा करते थे, ये जो है थारंडी खेला करते थे, ये जो है न जाने कौन कौन सी हरकतें करते थे। आप मुआशरे में देख ही रहे किस तरह से लोग, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, वो मुल्क जाने लीजिए, यहां भी उन्होंने लोगों ने गंदगियां फैला दी है और यहां भी पर्चियां बढ़ती हैं, यहां भी बाकायदा थाईलैंडी खेला जाता है, यहां भी लोग उसमें मुलविस हैं, खुद भी और दूसरों को मुलविस कर दिया लोगों ने। अल्लाह ताला की कलाम सुनिए, अल्लाह ताला क्या बयान फरमाता है इस लोगों के बारे में कि वो इस तरह उठेंगे कि गोया कि शैतान ने उसको छू लिया है। और ये कहा करते थे, इसलिए कि ये कहा करते थे कि तिजारत भी तो सूद ही है, आलू इन्नमल बैउ मिथ्लुर रिबा, ये कहते थे कि तिजारत भी तो सूद ही है, हालांकि अल्लाह ने तिजारत को हलाल करार दिया है और सूद को हराम करार दिया है। वो क्या कहते थे, कहते थे कि भाई आप फौरी तौर पर माल को बेच करके कैश लेते हैं, ये तिजारत है, हम उधार लेते हैं, बस इतना ही फर्क है, और क्या फर्क है।
है ना। इसी तो कहते हैं कि मिसाल के तौर पर आप शरीका वालों को देख लीजिए, 10 रियाल का कार्ड लेके आएंगे, किसी ऐसी जगह पर रहेंगे जहां कार्ड ना मिलता हो, वो 10 रियाल का खरीद के लाएंगे, भाई मुझे 10 दिन बाद देना, सैलरी आएगी तो भी देना मुझे, और आप ये 10 के बजाय क्या है 11 दे देना, 12 दे देना, 13 दे देना। कहते हैं भाई आप कैश तजारत करते, मैं उधार तजारत करता हूं। तो कैश और उधार में ये फर्क कर दे, कहते कि हलल्लाहु बैय मिथ्लु रिबा, ये कहते थे कालु इन्नमल बैय मिथ्लु रिबा, ये जो है तिजारत ही के मान तो है, कोई ज्यादा फर्क थोड़ी है। हालांकि अल्लाह ने तिजारत को हलाल करार दिया है और सूद को हराम करार दिया है। जो शख्स अपने पास आई हुई नसीहत, अल्लाह ताला की नसीहत को सुनकर रुक गया, उसके लिए वो है जो गुजर गया और उसका मामला अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है। अब अगर आपके पास अल्लाह की नसीहत पहुंच जाती है, कुरान की आयतें पहुंच जाती है, हदीस पहुंच जाती है, अल्लाह के रसूल का फरमान पहुंच जाता है, और आप अपने आप को रोक लेते हैं, अपने आप को आप उससे तौबा कर लेते हैं, इस्तिग़फ़ार कर लेते हैं, उस मामले को तर्क कर देते हैं जो आप सूदी कारोबार लेन देन करते थे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि कोई बात नहीं, उसका मामला अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है, अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ कर सकता है आपको, उससे गुनाहों को मिटा सकता है, खत्म कर सकता है। लेकिन अल्लाह फरमाता है और जो फिर दोबारा इस हराम काम की तरफ लौटा, छोड़ दिया, तर्क कर दिया, तौबा कर लिया, इस्तिगफार कर दिया, अल्लाह के सुपुर्द उसका मामला हो गया जो पिछली जिंदगी में गुजर गया था, लेकिन फिर वो दोबारा लौट गया, जानने के बावजूद फिर वो लौटा, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐसे लोग हमेशा ही जहन्नम में रहेंगे, हमेशा जहन्नम में रहेंगे। अब यहां मसला एक उठता है, सवाल यह उठता है कि एक शख्स है, मोमिन है, मुसलमान है, कलमा गो है, नमाज पढ़ता, रोजे रखता, सदका देता, खैरात देता है, हज भी करता, उमरे भी करता, और सूदी कारोबार भी करता है। अल्लाह ताला क्या फरमाता है यहां पर कि अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून, वो जहन्नमियों में से होगा और उसमें हमेशा हमेशा रहेगा। अब क्या इसके पास जवाब आपके पास? मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अल्लाह ताला की है जो मुराद हो ये है कि वो मुद्दते तवील तक जहन्नम में रहेगा, एक लंबी मुद्दत तक जहन्नम में अल्लाह ताला उसको रखेगा, एक लंबी मुद्दत। और जहन्नम जानते ही आप, एक पल के लिए अगर जहन्नम में डाल दिया जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन दो आदमियों को लाएगा ऐसे जो दुनिया में बड़ी ऐशो इशरत के साथ जिंदगी गुजारता था, बड़े सुकून के साथ रहता था, अल्लाह उसको बुलाएगा और एक पल के लिए जहन्नम में डाल करके निकाल देगा, कहेगा हाँ भाई तुम्हारी जिंदगी दुनिया में कैसी रही, कहेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन मैंने दुनिया में ऐशो इशरत देखी नहीं, मैंने सुकून पाया ही नहीं दुनिया में, और जहन्नम की एक पल की जिंदगी दुनिया की सारी ऐशो इशरत खत्म कर देती है, मनिया मेट होगी खलास। और एक ऐसे शख्स को अल्लाह रब्बुल आलमीन लाएगा जो दुनिया में हमेशा परेशान था, मुवहिद था, नमाजी था, रोजेदार था, लेकिन कुफ्र और शिर्क से हमेशा बचा रहता था, कोई काम नहीं करता था गलत, अल्लाह रसूल की नाफरमानियों से बचता था, लेकिन बहुत परेशान रहता था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे आदमी को लाएगा और एक पल के लिए जन्नत में डालेगा और निकाल लेगा और कहेगा भाई दुनिया में तुम्हारी जिंदगी कैसी थी, वो कहेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन मैंने दुनिया में मुसीबत देखी ही नहीं, परेशानी देखी ही नहीं, मैंने दुनिया में कोई परेशानी मुसीबत झेली ही नहीं है, एक पल की जिंदगी जो जन्नत में जाएगा वो सारी मुसीबतों और तकलीफों को भुला दिया जाएगा और भूल जाएगा वो, और सारी दुनिया की आयश और इशरत एक पल जहन्नम में डाल दिया जाएगा और खत्म हो जाएगा खलास, दुनिया के सारे इशरत भूल जाएगा वो। ये वो जहन्नम है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन मुद्दते तवील तक उस शख्स को रखेगा जो सूद को हराम जानने के बावजूद भी उसमें मुलविस था, नमाजी रोजेदार परहेजदार होने के बावजूद भी वो इसमें मुलविस होने के साथ साथ अल्लाह ताला कहेगा ठीक है इसको जहन्नम में डालो, और एक मुद्दत तवील तक उसको जहन्नम में अल्लाह रखेगा। क्यों? उसके पास ईमान है, अल्लाह ताला उसको सजा देने के बाद जो है अल्लाह ताला अपनी रहमत से जहन्नम से निकाल के जन्नत में डाले, उसके ईमान के मुताबिक उसे अल्लाह ताला सजा देगा और उसके बाद जहन्नम से निकाल के जन्नत में डालेगा। तो ये मतलब है। और अल्लाह आगे फरमाता अल्लाह ताला यमहाकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदकात, अल्लाह ताला सूद को मिटाता है और सदका को बढ़ाता है, और अल्लाह ताला किसी नाशुकरे से और गुनहगार से मोहब्बत नहीं करता है। इस आयत में देखिए अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, सूद को अल्लाह मिटाता है, मिटाता है। अब आप ये सोचेंगे कि इतने बड़े बड़े सूदी कारोबार करने वाले हैं, बैंक वाले हैं, LIC वाले हैं, दुनिया में लोग फैले हुए हैं, तो इनका तो माल बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। अल्लाह ताला क्या कहता है, सूद अल्लाह मिटाता है और अल्लाह ताला सदका को बढ़ाता है, तो इसमें शैतान आपको मुलविस करेगा, शैतान आपको धोखा देगा, शैतान आपको इस तरह से कहेगा भाई कुछ नहीं है, तो देखिए बड़े बड़े सूदी कारोबार करने वाले हैं और आप देखें लेकिन सूद कैसे मिटता है, कितने भाई ऐसे होंगे
जो दो साल चार साल छह साल तक घर नहीं जा पाते हैं, क्यों नहीं जा पाते हैं, वही 10 रियाल 20 रियाल 100 रियाल 200 रियाल पूरी पूरी तनख्वाह उसी सूद और जुआ में लगा देते हैं। उनको इत्तेफाक ही नहीं होता कि वहां तक जा सके, क्योंकि कुछ बचता ही उनके पास। हम ये कहते हैं कि बहुत उसकी आमदनी हो गई, बहुत बढ़ गया, वो बिल्डिंगें खड़ी कर ली, जमीनें खरीद ली, बहुत सारे आगे चला गया दुनिया से वो। लेकिन अल्लाह ताला की जब मार पड़ती है तो अल्लाह ऐसे मनोविज करता है कि कभी ऐसी जगह पे चला जाएगा, ऐसे अस्पताल में चला जाएगा, ऐसे एक्सीडेंट हो जाएगा कि सारी दौलत उसकी बैक वक्त सर्फ हो जाती है, बैक चली जाती है, आप सोच नहीं सकते हैं। और मैं कहता हूं अगर कुछ भी ना हो, बहुत बैंक बैलेंस है, जमीन है, बिल्डिंग है, सारी चीजें हैं, तो कम से कम ईमान से तो जरूर महरूम हो जाता है, कम से कम ईमान तो खत्म ही हो जाता है उसका। और इससे बड़ी दौलत क्या है ईमान से, ईमान से बड़ी दौलत कोई चीज एक मोमिन के लिए, मुस्लिम के लिए नहीं हो सकती जिससे वो महरूम हो जाता है। ये ऐसी खतरनाक चीज है। और सदका अल्लाह बढ़ाता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर एक खजूर आप सदका कर देते हैं, खजूर, तो कल कयामत के दिन ये सदका वही वो चीज है, वही ये बढ़ते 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 यहां तक पहुंच गया है। तो सदका एक रियाल, एक खजूर, 10 रियाल 20 रियाल 100 रियाल 1000 रियाल जो भी अल्लाह की राह में आप करेंगे, अल्लाह ताला उसमें मजीद बढ़ोतरी करता रहेगा और कयामत तक उसमें इस तरह से इजाफा होता रहेगा। ये सदका है, और सदका करने वाले का ईमान कभी जाए नहीं होता है, बर्बाद नहीं होता। लेकिन सूदी कारोबार, सूदी लेन देन, सूद खाने पीने वालों का ईमान जाए और बर्बाद हो जाता है। और अल्लाह ताला कभी भी जो है ऐसे लोगों से मोहब्बत नहीं करता है जो नाशुकरा हो, जो गुनहगार हो। और वही लोग सूदी कारोबार और लेन देन और इस काम में मुलविज होते हैं जो अल्लाह के नाशुकरे होते हैं। अगर आप अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया अदा करें, अगर आप अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया अदा करें तो जितना आपकी तनख्वाह मिल रही है, जितना आपके अल्लाह ताला ने तकदीर में रोजी लिख रखी है, उतना ही आपको मिलने वाला है। सुबह से शाम तक आप कितनी भी मेहनत कर ले, कितनी भी कोशिश कर ले, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जितना लिखा उतना ही मिलना है आपको, उससे ज्यादा एक पैसा नहीं मिलने वाला आपको। चाहे जितनी आप मेहनत कर ले, कोशिश कर ले, चाहे आप ना भी करें, तब भी अल्लाह ताला आपको रोजी देता ही है। अल्लाह ताला आपको उतनी रोजी तो देगा जितना आपके तकदीर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लिखा है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों को पसंद नहीं करता जो नाशुकरे हैं और गुनहगार हैं। और गुनहगार ये होते हैं जो अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, अल्लाह की मासियत में जिंदगी गुजारते हैं। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात वअक़ामुस्सलाता वआतुस्ज़कात लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। बेशक जो लोग ईमान के साथ सुन्नत के मुताबिक नेक काम करते हैं, नमाजों को कायम करते हैं और ज़कात अदा करते हैं, उनका अजर उनके रब के पास है और उन पर ना कोई खौफ है, ना कोई गम है, ना कोई परेशानी है, बड़े आराम से जिंदगी गुजार रहे हैं। जिंदगी वही नहीं गुजारते जो सूदी कारोबार करते हैं, लेन देन करते हैं। जिंदगी वही नहीं गुजारते जिनकी तनख्वाह 10,000 20,000 है, वह भी गुजारते हैं जिनकी 500 भी है, जिनकी 300 भी है, बड़े आराम से सुकून से, कोई टेंशन नहीं। सुबह गए ड्यूटी, शाम को वापस आए, खाए पिए सो गए, फिर सुबह हुई फिर चले गए। टेंशन उनको होती है जिन्होंने अपनी तमाम लवाजिमात को फैला कर रखा है, और चाहे वो गलती हो, सही हो, हलाल हो, हराम हो, उनको इससे मतलब नहीं है, बस पैसा आना चाहिए, पैसा आना चाहिए, खलास, हलाल हराम की कोई तमीज नहीं है। अल्लाह ताला के फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वदरू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन। ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और जो सूद बाकी रह गया है वो छोड़ दो अगर तुम सचमुच ईमान वाले हो। मोमिन हो तो इस काम को छोड़ना पड़ेगा। अल्लाह ताला ने शर्तिया जुमला इस्तेमाल किया, इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम मोमिन हो तो आपको इस काम को तर्क करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा। पता यह चला कि कोई भी मोमिन शख्स जो मोमिन अपने आप को कहता है वो यह काम नहीं अंजाम दे सकता, नहीं कर सकता है। यह मोमिन की शान के खिलाफ है कि वो सूदी कारोबार करे, लेन देन करे, खाए पिए या उसमें मुलविस रहे। अल्लाह ने कहा इन कुन तुम मोमिन, अगर तुम मोमिन हो तो इसको तर्क करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा, वरना मोमिन नहीं हो सकते तुम। मोमिन की शान के खिलाफ है यह सूदी कारोबार और लेन देन। फइल्लम तफालू देखिए एक ऐसा गुनाह है, बहुत बड़े बड़े गुनाह है, आप जनाकारी, सूदखोरी, शराबखोरी, हैं बड़े बड़े गुनाह है। आप किसी को कत्ल कर दें, आप किसी की जमीन हड़प कर लें, पड़ोसियों के हुकूक ना अदा करें, वालिदैन के हुकूक ना अदा करें, जितने भी बड़े बड़े गुनाह है, कहीं भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह नहीं जिक्र किया है
कि फादनु बिहर्बि मिन अल्लाह व रसूलिह, कि अल्लाह और उसके रसूल से जंग लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। इल्ला ये कि सूद का मामला है। सूद एक ऐसा गुनाह है और गुनाह अजीम है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि फादनु बिहर्बि मिन अल्लाह व रसूलिह, अल्लाह और उसके रसूल से जंग लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। अगर तुम इस कारोबार को नहीं छोड़ते हो, इसमें जो लतपत हो इसको तर्क नहीं करते हो, तो चलो जंग लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। अब बताओ कौन जीत सकता है अल्लाह से जंग, रसूल से जंग कौन जीत सकता है? कौन सा शख्स है जो अल्लाह और रसूल के सामने खड़ा हो सकता है? यह एक ऐसा गुनाह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जंग लड़ने के लिए कहा है कि चलो तैयार हो जाओ जंग लड़ने के लिए, देखता हूं कौन मुकाबला करता है। فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ۔ اگر توبہ کر لو، یہ آیت پہنچنے کے بعد، قرآن کی آیتیں پہنچنے کے بعد اگر توبہ کر لو اپنے اس اعمال سے جو تم کر رہے ہو، تو اصل مال تمہارا ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ دیکھیے اس میں آپ کو گھاٹا نہیں لگا رہا ہے، خسارہ نہیں آپ کا ہے، جو مال تم لگائے ہو اس میں اصل مال تمہارا ہے، بقیہ جو سود ہے اس کو ترک کر دو، چھوڑ دو، اس کو مت لو، نہ تم پر ظلم کیا جائے اور نہ تم کسی پر ظلم کرو، دونوں چیزیں ہیں، نہ آپ پر ظلم کیا جائے اور نہ تم کسی پر ظلم کیا کرو، یہ اللہ رب العالمین کا فیصلہ ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے اللہ رب العالمین نے ان آیتوں میں بالکل واضح کھلم کھلا تمام باتوں کو بیان کر دیا ہے۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ ایسا ہے تو ویسا ہے، تم صاحب یہ ہے تو وہ ہے، ایسا ہو جائے تو کیا ہوگا، ویسا ہو جائے تو کیا ہوگا، کچھ نہیں، بالکل واضح آیتیں موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آخری آیت بیان فرمایا وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ، اور اگر کوئی تنگی والا ہو تو اسے آسانی تک مہلت دینی چاہیے۔ آپ نے کسی ایسے شخص کو پیسہ دے رکھا ہے سود کے لیے، بھائی یہ لو 1000 ریال میں دیتا ہوں اور 1000 ریال مجھے ایک مہینے کے بعد واپس کر دینا، لیکن میں 1100 لوں گا، ایک مہینے کی آپ کو جو مدت دے رہا ہوں 1100 لوں گا۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے لیکن اگر تم مہلت دے دو، چلو بھائی 1000 کا 1000 ہی لینا مجھ سے، 1000 ہی مجھے دینا، مجھے زیادہ نہیں چاہیے، اور چلو اس بار تمہارے پاس نہیں تنخواہ ملی، اگلے مہینے دے دینا، اگلی بار دے دینا، اس کے بعد آئے گا دے دینا، کوئی وقت نہیں، میرے پاس ابھی الحمدللہ ہے، میں تمہیں مہلت دیتا ہوں، تمہیں چھوٹ دیتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تم مہلت دینی چاہو تو محنت جو ہے مہلت دے دو اور صدقہ کرو، تو تمہارے لیے بہتر ہی ہے، اور اگر ایسا ہو جائے کہ تم مہلت نہیں دیتے ہو اس کو معاف کر دیتے ہو، صدقہ کر دو، چلو بھائی آپ کے پاس نہیں ہے میں آپ کو دیتا ہوں، خلاص آپ مجھے واپس نہ کریے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس سے بہتر اور کیا چیز ہو سکتی ہے۔ یہاں پر ایک چیز آیت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص، آپ نے بارہا سنا ہوگا کہ 7 قسم کے لوگ اللہ کے عرش کے نیچے ہوں گے، کب؟ قیامت کے دن، جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا، کوئی سایہ نہیں ہوگا، زمین تابے کی طرح تپے گی، سورج سمانیزے پر ہوگا، لوگ پسینے سے شرابور ہوں گے، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، باپ بیٹے سے، بیٹا باپ سے، بیوی شوہر سے، شوہر بیوی سے، بھائی بھائی سے، ایک دوسرے سے لوگ بھاگیں گے، کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے اللہ رب العالمین کے عرش کے، اور 7 قسم کے لوگ ہوئے جو اس عرش کے نیچے ان کو جگہ ملے گا۔ ایک آٹھواں قسم ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص کسی تنگ دست کو مہلت دیتا ہے یا اس کو معاف کر دیتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو بھی اپنے عرش کے نیچے جگہ دے گا۔ اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ آپ اگر معاف نہیں کر سکتے تو مہلت تو دے سکتے ہیں، اگر آپ اس کو چھوڑ نہیں سکتے ہیں تو آپ کم سے کم اتنا تو کر سکتے ہیں، بھائی اگلے مہینے دے دینا، بعد میں دے دینا، کوئی بات نہیں آپ کے پاس نہیں۔ تو معاف کرنے کے باوجود آپ اس پر قرضہ لاتے ہیں، سود در سود لیتے ہیں، یہ کتنی خطرناک بات ہے۔ اللہ رب العالمین کی آیتیں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں قرآن کی، یہ قرآن کریم کی آیتیں ہیں جو بالکل واضح طور پر سود کے تعلق سے۔ آئیے حدیث کا مطالعہ کرتے ہیں، حدیث میں دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، مشہور حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجتنبوا السبع الموبقات، 7 ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو۔ گناہ بہت ہیں لیکن اللہ کے رسول نے خاص کر دیا ہے کہ 7 گناہ ایسے ہیں جو آپ کو ہلاک کر دیں گی، جو آپ کو برباد کر دیں گی، جو آپ کو نیست و نابود کر دیں گے۔ وہ 7 کون سا ہے؟ ان میں سب سے پہلا اور بڑا گناہ جو ہے وہ کیا ہے؟ الشرک باللہ، اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانا۔ اس سے بڑا گناہ شاید ہی کوئی ہو سکتا ہے، لیکن دیکھیں اللہ تعالیٰ نے آگے اللہ کے رسول کیا فرماتے ہیں، الشرک باللہ، اور دوسرا کیا ہے؟ والسحر،
जादू करना कराना सब उसमें शामिल है। और वकतुल नफ्स लती हर्रम अल्लाह इल्ला बिल हक, और इसी तरह से किसी का कत्ल कर देना बगैर किसी हक के, किसी को आप जाकर के कत्ल कर दें, किसी को जान से मार दें, किसी को आप जो है बम से उड़ा दें, ये बहुत बड़ा गुनाह है जो आपको हिला कर देने वाली है। और चौथे नंबर पर अल्लाह के रसूल ने फरमाया रबा, सूद का खाना है। ये सूद का खाना इंसान को हिलाक कर देने वाला गुनाह है। और पांचवा है अकल माल यतीम, यतीम का माल खाना। इसमें भी बहुत सारे लोग, बहुत सारे भाई मुलविस होते हैं यतीमों का माल खाने में। बाप मर गया, बच्चा छोटा है, अब किसी तरह से उसकी जमीन हड़पो, उसकी जायदाद हड़पो, उसका खेत ले लो, उसका खलियान ले लो, कौन देखने वाला है, कौन कहने वाला है, कौन सुनने वाला है। लोग उसको किसी ना किसी तरीके से, किसी ना किसी बहाने से हड़प करने की कोशिश करते हैं। और इसी तरह से वत्तवल्लियुम ज़हब, मैदाने जंग से पीठ फेर कर भागना, कुफार से मुश्रिकीन से आपकी लड़ाई हो रही है, इस्लाम और कुफार के दरमियान जो लड़ाई हो रही है और आप मैदाने जंग में है और आप पीठ फेर करके भाग जाते हैं, ये भी हिलाक करने वाले गुनाहों में से एक गुनाह है। और इसी तरह तवक्कत फिल मुहसनात अल मुमिनात लगाफिलात, ये गुनाह भी हमारे मुआशरे में बहुत पाया जाता है। अब गौर करें, फिक्र करें कि ऐसी औरतों पर, पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाना जो गाफिल है कि जना क्या चीज है, बुराई क्या चीज, उनको पता ही नहीं है। लेकिन अगर कोई औरत अपने गांव में, मोहल्ले में, मुआशरे में किसी को दरवाजे से निकल करके अगर मिर्चा लाने के लिए बाजार से कह देती है, आलू लाने के लिए कह देती है, प्याज लाने के लिए कह देती है, अपनी जरूरियाती जिंदगी किसी से मंगा लेती है, अगर उसके घर में कोई आदमी नहीं है तो दूसरा आदमी इस ताड़ में बैठा रहता है कि कब इसको देखूं और इसके ऊपर मैं इल्जाम लगा दूं। ये बहुत पाया जाता है हमारे माशरे में, इस चीज को भी आप देखेंगे, गौर करें कभी। वो औरत जिसको पता ही नहीं है कि गुनाह क्या चीज है, वो औरत जिसको मालूम ही नहीं है कि जना क्या चीज है, बुराई क्या चीज है, वो तो बेचारी मजबूर है, मजबूरी की वजह से वो किसी को अपनी जरूरियात जिंदगी मंगाने के लिए कह रही है या और कोई मामला है, तो लोग उसका फायदा यूं उठाते हैं कि उसको पूरे मुआशरे में, पूरे गांव में, मोहल्ले में बदनाम करने की कोशिश करते हैं। अगर ऐसा कोई करता है तो आप ये समझ लीजिए कि वो शख्स भी उन गुनाहों में, गुनहगारों में शामिल होगा जो हिलाक होने वालों में से है। ये बहुत ही खतरनाक है। दूसरी हदीस देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, लान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकिल रिबा व मुकिलिही व कातिबिही व शाहिदैह, ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है। और आप देखेंगे तो यही चार गुनाह जो है, चार चीजें हैं जो अरकान है, अरकान अरबा है जो है सूद के, चार चीजें हैं अरकान अरबा सूद की, यही चीजें हैं जो अल्लाह के रसूल ने हदीस में बयान किया है। सूद का खाना और उसका खिलाना दो नंबर, और उसका लिखना और पढ़ना, और चौथा नंबर क्या है, उस पर गवाही देना। इसमें सारे लोग शामिल हो जाते हैं, चाहे वो बैंक कैशियर हो, चाहे वो मुंशी हो, चाहे वो चपरासी हो, चाहे वो सॉफ्टवेयर बनाने वाला हो, चाहे कैश देने वाला हो, चाहे पैसा जमा करने वाला हो, सारे लोग, बैंक के सारे वर्कर इसमें शामिल हो जाते हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब पर लानत भेजी है, सारे लोगों पर लानत भेजी है। खासतौर से आखिरी चीज जो है, मैं उस पर आप लोगों को मुतनब्बह करना चाहता हूं, खबरदार करना चाहता हूं कि गवाही देना यह बहुत बड़ा जुर्म यहां भी होता है। हमारे माशरे में, हमारे हिंदुस्तान में खासतौर से ये चीज पाई जाती है, पाकिस्तान बांग्लादेश में तो मैं नहीं बता सकता, कि उस वक्त तक आपका अकाउंट बैंक में नहीं खुलेगा जब तक आप किसी बैंक में गारंटर लेकर नहीं आएंगे। आप गारंटर लेके आइए, आओ अपना अकाउंट नंबर लिखेगा, साइन करेगा, तब आपका अकाउंट उस बैंक में खुलेगा वरना नहीं खुलेगा। अब वो अकाउंट खुलवाने वाला किस पर्पज से खुलवा रहा है, LIC करवा रहा है, फिक्स डिपॉजिट करवा रहा है, अपनी बच्ची की पैदाइश के बाद पैसा जमा करा रहा है, या और कोई काम करा रहा है, और ये सारे काम सूदी कारोबार के लिए होते हैं। और आप जाकर के गारंटर बनते हैं, गवाह बनते हैं कि भाई आप साइन किएगा, जाहिर सी बात है आप भी तो उसमें मुलव्वस हो गए। LIC क्या है, लाइफ इंश्योरेंस जिसको आप कहते हैं, हराम है उसका लेन देन, उसमें जो पैसे जमा हो रहे हैं, आप मर जाए आज मिल जाए तब भी उतना मिलेगा, 10 साल बाद मरेंगे तब भी उतना मिलेगा। गवाही देना हर हाल में आपके लिए बहुत बड़ा जुर्म है, इल्ला ये कि आपको मालूम हो
कि वो शख्स जिसका मैं गारंटी ले रहा हूं वो सूदी कारोबार के लिए नहीं बल्कि किसी मजबूरी के तहत वो अकाउंट खुला रहा है। जैसे मिसाल के तौर पर हाजी है, एक हज करने वाला हिंदुस्तान से मक्का आ रहा है। अब उस जब तक बैंक में अकाउंट नहीं खुलाएगा बेचारा, बैंक के थ्रू ही उसको पैसा जमा करना है, बैंक के थ्रू ही उसको जो है पेमेंट देना है। अब वो जब तक आप गारंटर नहीं लेंगे आपका अकाउंट भी नहीं खुलेगा। अब जाहिर सी बात है, हाजी आदमी आप जानते भाई ये सूदी कारोबार के लिए नहीं खोल रहा है, सिर्फ इसको गारंटी इसलिए चाहिए ताकि अपने हज का पैसा उस अकाउंट में जमा कर सके और इसका काम मुकम्मल हो जाए। तो ऐसी सूरतों में आप मजबूर आप जाकर के गारंटी ले सकते हैं। लेकिन वो जो पीछे मैंने बताया आपको, ऐसी सूरतों में आप कभी भी गारंटी मत लीजिए। बहुत ही खतरनाक चीज है जो बहुत ही कसरत से हमारे यहां पाया जाता है और इसमें आप हमेशा देखेंगे कि लोग मुलविस होते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगे हदीस सुनिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और यह हदीस सूद खोरों के लिए बहुत ही इबरत की बात है। देखिए अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيت الليل رجلين أتيان, अल्लाह फरमाते हैं कि मैंने देखा कि दो आदमी आते हैं और मुझे उठा करके ले जाते हैं। فأخرجاني إلى أرض مقدسة, मुझे एक अर्ज मुकद्दस की तरफ लेकर के जाते हैं, अर्ज़े मुकद्दस की तरफ ले जाते हैं। فانطلق حتى أتينا على نهر من دم, एक ऐसे मुकाम पर मुझे ले जाया जा रहा है जहां पर क्या है, खून का नहर है और उस खून के नहर में कौन है, فيه رجل قائم وعلى وسط النهر رجل, एक आदमी उस खून के नहर के बाहर खड़ा है और एक आदमी उस खून के नहर के अंदर है। فأقبل الرجل الذي في النهر, वो आदमी कोशिश करता है कि किसी तरह से बाहर निकल आऊं, लेकिन एक आदमी जो बाहर खड़ा है उसके हाथ में पत्थर है, पत्थर लेकर के वो खड़ा हुआ है। इदा फैदा अराद الرجل ان يخرج, जैसे वो कोशिश करता है कि मैं बाहर निकलूं, वो फौरन बाहर से पत्थर मार करके उसको अंदर ढकेल देता है, चलो तुम निकल नहीं सकते हो, अंदर चलो। رمى الرجل بحجر في فيه فرده حيث كان فجعل كلما جاء ليخرج رمى في فيه بحجر فيرجع كما كان فقلت ما هذا, قالك اسم فرمایا کہ کون ہے, اس نے کون سا گناہ کیا تھا, کون سی غلطی اس نے کی تھی جس کی وجہ سے اس کو خون کے نہر میں رکھا جا رہا, نکلنے نہیں دیا جا رہا ہے, پتھر لے کر کے مارا جا رہا ہے, پھر اندر چلا جا رہا ہے, کون سی گناہ اس نے کیا تھا؟ فقال الذي رايته في النهر قاتل الربا, اللہ کے رسول نے بتایا کہ اللہ کے رسول آپ نے جس آدمی کو دیکھا ہے نہر میں, خون کے نہر میں, وہ شخص سود کھایا کرتا تھا۔ کیا کھایا کرتا تھا؟ سود کھایا کرتا تھا۔ اب یہاں پر ایک سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو خون کے نہر کا عذاب کیوں دیا؟ پانی کا بھی دے سکتا تھا اور کوئی عذاب دے سکتا تھا, آگ میں ڈال سکتا تھا, ٹھنڈک سے عذاب دے سکتا تھا اللہ تعالیٰ, کسی اور چیز سے عذاب دے سکتا تھا, خون ہی میں اللہ تعالیٰ نے اس کو کیوں تہرایا؟ تو اب غور کریں گے, فکر کریں گے اگر, تو اس کی حکمت یہ سامنے ہے کہ دنیا میں وہ لوگوں کا خون چوستا تھا, دنیا میں لوگوں کا وہ خون چوستا تھا۔ اور دیکھیں آپ جتنے بھی کاروبار میں ملوث ہیں, جتنے بھی سودی کاروبار کرتے ہیں, کس طرح سے غریبوں کا خون چوستے ہیں۔ اگر ایک بار بھول سے بھی وہ لے لیتا ہے پیسہ, آپ دیکھیں مثال کے طور پر آپ سعودی آتے ہیں, آپ کے پاس پیسہ نہیں, 70,000, 80,000, 1,00,000 آپ کو جمع کرنا ہے, آپ نے سود پر پیسہ لے لیا, بھائی میں آؤں گا تو جمع کر دوں گا, دو سال گزر جاتے ہیں آپ اس سود کو نہیں پے کر سکتے ہیں, جیسے تاخیر ہوتی ہے پھر بڑھ جاتا 10%, پھر بڑھ جاتا 5%, وہ آپ کا خون رفتہ رفتہ چوستا رہے گا, چوستا رہے گا اور جلدی ختم نہیں ہو سکتا ہے۔ ہمارے یہاں لون لیتے ہیں نا لوگ, لون, اور یہ بھی بہت بری بلا, جو اور یہ بھی بتا دوں آپ کو, جن لوگوں نے لون لیا ان کا لون بھی بدل جاتا ہے, ان کا کلر بدل جاتا ہے, زندگی بھر اس میں ملوث ہوتے ہیں, بیچارے کبھی چھٹکارا نہیں پاتے ہیں, یہ حالت ہوتی ہے ان کی, یہ اتنی خطرناک بیماری ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے اس شخص کو خون کے نہر کا عذاب اس لیے دیا کہ وہ دنیا میں لوگوں کا خون چوسا کرتا تھا, غریب فقیر مسکین, وہ چاہتا تھا کسی نہ کسی طرح سے ہمارے پلے پڑے لو اور ہم اس کا خون چوسیں اور اس طرح سے ہمارا کاروبار چلتا رہے اور اس طرح سے ہم جو ہے ملوث رہے۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ جیو کی رکشا کرنے والوں سود کا کھانا چھوڑ دو, یہ وہ سالن ہے کہ جس میں آدمی کا خون ہے۔ جیو کا رکشا کرتے نا,
गाय की रक्षा करेंगे। और इसी तरह से मक्खी मच्छर सब मारना उनके यहाँ हराम है हिंदुओं के यहाँ, और इस तरह से न जाने क्या क्या उनके यहाँ कुछ नहीं कर सकते। जैन मजहब क्या, तो आप देखेंगे कि सांस लेते जो आपके सांस के अंदर से वो निकलती है बैक्टीरिया, उसका भी मारना उनके यहाँ गुनाह है, इसलिए वो मास्क लगा के चलते हैं, लेकिन खून चूसना उनका काम है। तो शायर ने कहा कि ये वो सालन है जिसको तुम खा रहे हो, ये आदमी का खून है और अल्लाह ताला इसी में तुम्हें अजाब देगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में बताती है कि बहुत ही खतरनाक मामला है उन लोगों के लिए जो सूदी कारोबार करते हैं, लेन देन करते हैं और खाते और खिलाते हैं, ये बहुत ही खतरनाक मामला है। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है दूसरे मकाम पर कि अगर कोई शख्स सूदी कारोबार करता है तो यह हदीस सुनिए जिसको सही उलजामे में रिवायत किया है कि अर्रेबा तलासतु वसबरूना बाबन, सूद के कितने दर्जे हैं? 73 दर्जे हैं, 73 दर्जे हैं। और वह ऐसरहा मित्र अय्यन के हर रजुल उम्मुहु, और उसमें से सबसे कमतर दर्जा क्या है कि आदमी अपनी बा के साथ निकाह करे। 73 दर्जों में सबसे कमतर दर्जा क्या है कि आदमी अपनी मां के साथ निकाह करे। अब आप सोच लीजिए, गौर करो, फिक्र करो, पर्चे खेलने वालों, थैलेंडी खेलने वालों, सूदी कारोबार मुलविस होने वालों, कार बेचने वालों, शरीकात में गौर करो, फिक्र करो कि किस मुकाम पर खड़े हो तुम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यूं ही नहीं कहा फादर बिहर में मिनल्लाह व रसूल, अल्लाह रसूल से जंग लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। ये इतना खतरनाक मामला है कि इंसान अपनी मां के साथ निकाह करता है और सबसे कमतर दर्जा अल्लाह ने कहा है, यानी आप सोचे कि इससे बड़े बड़े दर्जे हैं, अभी 73 दर्जों में सबसे हल्का दर्जा। गौर करने का मुकाम है दोस्तों भाइयों। ये ना सोचो कि ये हदीस मैं आपको किस्से कहानियां के तौर पर सुना रहा हूं और इसी तरह से कुरान की आयत में यूं ही सुना के आपको जा रहा हूं, ये जिंदगी में तब्दीली लाने की जरूरत है, तौबा करने की जरूरत है। अगर आप नहीं करेंगे और यूं ही मर गए तो जान लीजिए आपकी कितना खतरनाक मामला आपके साथ होगा, और कोई ये नहीं कह सकता कि मुझे दुनिया से रुखसत नहीं होना है। मलिक अब्दुल्ला भी चले गए जो पूरी सऊदी अरब का मालिक थे, दौलत की रेलपेल थी, कोई कमी नहीं थी, लेकिन इस दुनिया से जाना पड़ा, क्या लेके गए? कुछ गए? एक आदमी जब मरता है तो तीन चीजें उसके साथ जाती है कब्र तक, एक माल, एक औलाद और एक उसका अमल, दो चीजें वापस हो जाती हैं, औलाद और माल वापस, और जाता क्या तुम्हारे साथ? अमल। अच्छे अमल रहेंगे तो काम आएंगे और बुरे अमल रहेंगे तो कूटे जाओगे, याद रखना। छुट्टी नहीं मिल सकती है कि यहां दुनिया में चाहे जैसी जिंदगी गुजार ले, वहां मामला बहुत ही खतरनाक होगा। मरना सबको है, चाहे कोई मलिक हो, चाहे कोई बादशाह हो, चाहे कोई रियाया हो, चाहे कोई प्रजा हो, दुनिया से सबको रुखसत होना है। कुल नफ्स ज़ायक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। अगर अब भी तौबा नहीं किए, अगर अब भी बाज नहीं है सूद खाने और खिलाने से, अगर अब भी इन तमाम हरकतों से बाज नहीं है, तो यकीन जानिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां देर है, अंधेर नहीं है। आपको अल्लाह ताला ऐसी सजा में मुलव्वस करेगा कि आप सोच नहीं सकते हैं कि मैं किस तरह से मुलव्वस हो गया ऐसी बीमारी में, ऐसी जगह में जहां आप हमेशा जो है गौर करेंगे, फिक्र करेंगे, फिर भी कोई काम आने वाली चीज आपको नहीं दिखाई देगी। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी हदीसें हैं, मैं बयान करूं तो और वक्त जो है तकरीबन खत्म होने वाला है। मैं आखिर में दो तीन बातें बता करके अपनी बात खत्म करूंगा कि सूद आप बहुत सुनते हैं, सूद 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 क्या है, सूद ये सूद की तारीफ भी जान लें कि ये क्या चीज है। सूद जो है ये चंद मखसूस आमाल में ज्यादती का नाम सूद है, और उसकी दो किस्में हैं, एक सूद उधार और एक सूद ज्यादा। चंद मखसूस आमाल में, सब में नहीं, चंद मखसूस अमवाल में ज्यादती का नाम सूद है, और उसकी दो किस्में, सूद ज्यादा और सूद ज्यादा। क्या चीज है इसकी? सूद ज्यादा जो है ये देखिए छह चीजें हैं, जिसमें छह चीजें हैं, सोना, चांदी, गंदुम, जौ, खजूर और नमक। ये छह अजनास हैं, सोना और चांदी ये जो है समझ में आ जाती है, कीमत में आ जाती है, लेकिन चार चीजें खाने से ताल्लुक है, गंदुम, जौ, खजूर, नमक, ये चार चीजें खाने से ताल्लुक है। और इनके अलावा हर उस जिंस पर भी सूद का हुक्म लागू होगा जो खुराक का काम देती है, जो मापी और नापी जाती है,
या जो वजन की जाती है या इसी तरह से जो जखीरा की जा सकती है, तमाम चीजों पर इसका हुक्म लागू होगा इन छह चीजों के अलावा। और इसी तरह से मिसाल के तौर पर वो कैसे हैं, वो यूं है जैसे एक मन गंदुम है, गंदुम गेहूं को कहते हैं, एक क्विंटल गेहूं कह ले, एक मन गेहूं कह ले आप, एक क्विंटल गेहूं आपके साथ है तो उसका लेन देन तजारत आप एक क्विंटल के, एक क्विंटल के साथ ही कर सकते हैं। आप ये सोचो कि एक क्विंटल गेहूं दे करके मैं दो क्विंटल गेहूं ले लूं, ये जायज और दुरुस्त नहीं है। आप सोचो एक क्विंटल बेहतरीन मेरे पास गंदुम है और उसके पास डेढ़ क्विंटल है लेकिन थोड़ा रद्दी है, खराब है, तो मैं एक क्विंटल दे करके उसको डेढ़ क्विंटल ले लूं, ये आपके लिए जायज और दुरुस्त नहीं है। ये मसल इजनास है जिसमें यदन बे यदिन सवाइन बे सवाइन का हुक्म लगेगा, हाथों हाथ होगा और बराबर सराबर का मामला होगा, इसमें आप कम और बेश नहीं कर सकते हैं। इसी तरह से आप खजूर ले लें या और कोई चीज ले लें, कोई भी चीज आप ले लें, उसके ताल्लुक से मैं एक मास्टर की जो हदीस है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मैं बयान कर देता हूं। वो मास्टर की क्या है, देखें सही मुस्लिम की रिवायत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि अद्दहबु बिद्दहबी والفضه بالفضه والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد فاذا اختلفت هذه الاصناف فبيعوا كيف شئتم اذا كان يدا بيد। ये छह चीज अल्लाह के रसूल ने बाकायदे हदीस में बयान कर दिया है, सोना सोने के साथ, चांदी चांदी के साथ, गेहूं गेहूं के साथ, जौ जौ के साथ, खजूर खजूर के साथ, नमक नमक के साथ, और इसके साथ मिसलन बेमिसलिन बराबर सराबर हो। ये नहीं कि एक क्विंटल खजूर दे करके और बेहतरीन वाला 50 क्विंटल ले लूं या 50 किलो ले लूं, ऐसा नहीं है। मिसलन बेमिसलिन और समान बेसमान, उसी के वक्त उसी वक्त भी लेना है और बराबर सराबर लेना है और यदन बेयदिन हाथों हाथ होना है। उधार नहीं चलेगा कि आज ये ले जाओ भाई कल दे देना, परसों दे देना, या आज मुझे माल दे दो परसों ले लेना। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि यदन बेयदिन हाथों हाथ होगा, लेकिन अल्लाह के रसूल फरमाया कि फईद अख्तुल फतशहाद लफना, अगर ये बदल जाए खत्म हो जाए, मिसाल के तौर पर गेहूं नहीं है, जौ नहीं है, गंदुम नहीं है, कोई और चीज है, मिसाल के तौर पर दाल है, तो दाल आप कहेंगे कि दाल भी तो उसी इसराफ में आता है खाने पीने से। मिसाल के तौर पर कोई और चीज आप देखिए, गाड़ी है, घोड़ा है, ऊंट है, गुलाम है, लौडी है, कोई मसला नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा जो है एक गुलाम देकर के दो गुलाम खरीदा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सफिया को जो है कितना 7 गुलाम देकर के आजाद कराया था, वो आजाद कराने के बाद आपने निकाह कर लिया। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने 2 गुलाम देकर के 3 गुलाम खरीदा, इसकी मिसालें आपको हदीस में मिलेगी। लेकिन इन अजनास में आप तब्दीली नहीं कर सकते हैं, जो अजनास है उसी से लेना है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है वो हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस जो हमें बताती है कि आप नहीं उसको तब्दील कर सकते हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु एक बार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बेहतरीन किस्म का खजूर लेकर के आए, बेहतरीन किस्म का खजूर। अल्लाह के रसूल ने पूछा कि यह खजूर कहां से मिला। हजरत बिलाल ने कहा कि अल्लाह के रसूल मेरे पास कुछ रद्दी खजूरें थी, मैं उसको बेच करके और आपके लिए हदिया और तोहफा के लिए मैं आई बेहतरीन खजूर खरीद कर लाया, बरनी खजूर, उसमें बरनी का लफ्ज है कि बरनी खजूर मैं लेकर के आपके लिए आया। अल्लाह के रसूल ने कहा औवा, यही तो सूद है कि तुमने रद्दी खजूर दे करके और मेरे लिए बेहतरीन खजूर लेकर के आए हो। तो अल्लाह के रसूल ने उनको समझाया कि ऐसा नहीं, कैसे करना है, तुम उस रद्दी खजूर को पहले बेच दो और उसकी जो कीमत मिले तुम्हें उस कीमत से तुम अच्छी खजूर खरीद करके ले आते। यह शक्ल अल्लाह के रसूल ने बताई, उसको बेचो और उसकी कीमत से ला करके तुम बेहतरीन खजूर खरीदो, यह नहीं कि उसके बदले में ले लो। इसी तरह से हमारे यहां औरतें जो है सोलर के यहां जाती हैं जब, तो अब देखें कि यहां भी बहुत गलतियां करती हैं। मिसाल के तौर पर उसको एक तोला सोना उसको लेना है, उसके पास एक हार है एक तोले का है, और वो जब सोनार कह जाती है तो 9 ग्राम का ठहरता है, 10 ग्राम नहीं है, मान ले 10 ग्राम का तोला, तो अब जाहिर सी बात उसको एक तोले का चाहिए, तो कहती है कि सोनार से कि ये 9 ग्राम वाला मेरा ले लीजिए और 10 ग्राम का मुझे दे दीजिए और मैं आपको जो है 1 ग्राम का पैसा दे दूंगी, तो ये भी जायज नहीं, दुरुस्त नहीं। किस लिहाज से, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है ना, वो मैंने बताया अभी आपको हजरत बिलाल की, उसकी शक्ल क्या होगी, वो 9 ग्राम
का सोना जो उसके पास हार है पहले उसको बेच दे और उसकी कीमत ले ले, उसके बाद एक ग्राम सोने का पैसा उसमें मिला करके 10 ग्राम का हार फिर खरीदे वो, ये शक्ल उसकी जायज और दुरुस्त मानी जाएगी, ना कि वो सोना दे करके फिर 1 ग्राम का पैसा दे और सोना उसको ले ले। अब आप चूंकि यहां मामला समझ नहीं आता जल्दी कि कैसे मामला होगा, ये यहां पर अल्लाह रसूल का यदन बेयदिन सवान बे सवाइन मित्रन बे मिसलिन, आप इसमें सोचिए हाथों हाथ होगा बराबर सराबर होगा, उधार नहीं होगा, जो चीज बेच और ले रहे खरीद और फरोख्त कर रहे आप वो उसमें बराबर, आप 10 ग्राम का हार देकर के 10 ग्राम का ले सकते हैं लेकिन 9 ग्राम का हार देकर के 10 ग्राम नहीं ले सकते आप, क्यों? क्योंकि आपने 1 ग्राम आप उसमें कम था। अल्लाह के रसूल ने कहा इसलिए हजरत बिलाल को कि पहले रद्दी खजूर बेचते फिर उस पैसे को लेकर के बेहतरीन खजूर खरीदते, अल्लाह के रसूल इसीलिए इसी तरह से सोने में भी पहले आपने सोने को बेचे और बेचने के बाद उसमें 1 ग्राम की कीमत मिला करके आप 10 ग्राम का सोना ले ले, ये शक्ल जायज और दुरुस्त है। तो ये चीज ये मास्टर की है सूद के ताल्लुक से। इसी तरह से आप देखें सूद जो था ये जाहिली जमाने जाहिलियत में जो था इसकी दो किस्में पाई जाती थी और इस वक्त भी पाई जाती है। जाहिली दौर में सूद की तहरीम कुरान में मौजूद था, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू रिबा अदआफ़ मुदाफा, कहे लोगों जो ईमान लाए हो तुम इस तरह से घटा बढ़ा करके ऊंच नीच करके काम मत किया करो, बराबर सराबर काम किया करो, सूद का लेन देन मत करो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया तो जिसकी सूरत क्या होती थी, उसकी सूरत ये होती थी जो आज हमारे दौर में मौजूद है, क्या होती थी कि एक शख्स मियादी उधार लेता था, भाई मैं आपसे 1000 रियाल ले रहा हूं और 1 महीने के बाद वापस कर दूंगा, 1 महीने के बाद वापस कर दूंगा। अब वो शख्स जो है कहने लगा भाई मियाद तो खत्म हो गई, वक्त मुकर्रर जो था वो खत्म हो गया, अब मेरे पास अभी पैसा नहीं है तो मुझे कुछ मोहलत दे दीजिए। तो वो शख्स कहता मैं आपको मोहलत दूंगा लेकिन जब आप मुझे 2 महीने में पैसा लौटाएंगे तो आप मुझे 1000 नहीं 1100 लौटा के देंगे, वो 100 रियाल उसमें इजाफा करके लेगा, और यही सूद है कि वो 100 रियाल इजाफा करके उससे लेता है। किस लिए लेता है? उस मुद्दते मुतायना के वक्त में इजाफा करने की वजह से, 1 महीना की मुद्दत वो बढ़ा देता है, और अगर मकरूज उस वक्त भी अदा नहीं करता है तो और ज्यादा वो वक्त बढ़ जाता है तो माल में और इजाफा हो जाता है। अब चलो 1200 हो गया, अब अगले महीने 1300 हो गया, धीरे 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 वो बढ़ता चला जा रहा है। जाहिली दौर में जमाने जाहिलियत के दौर में एक सूरत यह भी थी कि कोई शख्स एक मुद्दत के लिए 10 दिनार देता और क्या कहता, बिल्कुल खुलेआम वही कहता भाई 10 दे रहा हूं 15 लूंगा, जैसे आज भी लोग करते हैं ना, भाई आपके पास जरूरत है ठीक है 10 लिए 15 मुझे दे दीजिएगा। जमाने जाहिलियत में भी ये चीज पाई जाती थी जो आज हमारे माशरे में भी पाई जाती है। तो जाहिर सी बात है ये चीज दुरुस्त नहीं है बिल्कुल, और ये बहुत ही खतरनाक मामला है। और सूद ये ज्यादा हो, और सूद उधार क्या चीज है? सूद उधार ये है कि जो मैंने असल चीजें बताई आप 6 अजनास बताई हैं आपको, क्या 6 अजनास है वो? सोना चांदी गंदुम जौ नमक खजूर, ये 6 अजनास है। इन 6 अजनास में कोई चीज आदमी क्या करे अपनी जिंस के साथ उधार पर खरीदे, मसलन सोना सोने के साथ उधार पर, या चांदी चांदी के साथ, खजूर खजूर के साथ, गंदुम गंदुम के साथ, या इसी तरह से अगर चाहे दोनों बराबर सराबर हो, अगर लेन देन क्या हो अजनास 6 जो है या बराबर सराबर हो तो इसी को सूद उधार कहते हैं कि आपने वक्त दे दिया बाद में देंगे, आज नहीं कल देंगे। आप मिसाल के तौर पर आपको सोना दे दिया 1 किलो, कल के दिन ये 10,000 का था, 20,000 का हो गया, 12,000 का हो गया, 15,000 का हो गया। अल्लाह के रसूल ने शर्त लगाई कि नहीं यदन बेयदीन होना चाहिए, फौरी तौर पर होना चाहिए, इसमें उधार नहीं चलता है। लेकिन अगर बड़े के अलावा कर्ज हसना दिया जाए कि भाई आपको कर्ज के तौर पर दे रहा हूं कोई बात नहीं आप जब होगा तो वापस कर दीजिए, और ये चीज सुन्नत में साबित भी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला ने भी कहा कि कर्ज हसना देना चाहिए लेना चाहिए, एक मुआशरे की जिंदगी ऐसी चलती है, लोगों में मेल जोल मोहब्बत ऐसी बढ़ता है, इसलिए आप कर्ज हसना के तौर पर ले सकते हैं और दे सकते हैं, ये मुस्ताब भी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित भी है। और दूसरी वजह यह भी है कि बाय में जो होता है खरीदो फरोख्त में दूसरे पर एहसान करने के बजाय मुफाद होता है इंसान का कि मुझे फायदा मिलेगा, उसको घाटा होगा, मुझे ज्यादा माल मिलेगा, उसका नुकसान होगा खसारा होगा, तो ये खरीदो फरोख्त में इंसान इसमें भी इसकी तरफ भी उसका रुझान होता है। जबकि कर्ज हसना में कर्ज लेने वाला और देने वाला जो है इस बिना पर कर्ज लेते और देते हैं ताकि उसका काम निपट जाए और तेरा भी कोई मामला नहीं मेरे पास तो पैसा है ही है,
तो कर्ज हसना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कर्ज हसना के तौर पर आप दो, लेकिन सूद के बगैर कर्ज लिया और दिया जा सकता है, उसमें सूद मुलव्वज़ नहीं होना चाहिए। अब जाहिर सी बात है, ये चीजें हमारे सामने बिल्कुल वाज़े तौर पर सारी चीजें वाज़े हो गई हैं कि सूद का कारोबार और लेन देन कुरान की आयतों के जरिए से और अहादीस शरीफा के जरिए से बिल्कुल वाज़े है कि कितना खतरनाक मामला हमारे सामने है। आखिर में एक बात कहते कहते मैं बात खत्म कर दूं कि इंसान की जिंदगी के लिए दो ही चीजें होती हैं जो इंसान रोजी रोटी कमाता है, या तो तिजारत या तो खेती बाड़ी। तिजारत करें आप किसी भी शक्ल की करें तिजारत आप, और खेती बाड़ी है। तो जो ताजिर लोग हैं या उसमें जो काम करने वाले वो भी इसमें मुलव्वस हो ही गए हैं, खेती में काम करने वाले भी मुलव्वस हो गए हैं, किसान भी मुलव्वस हो गए हैं सूदी कारोबार में। वो कैसे? किसान इस तरह से मुलव्वस है कि अब बड़े बड़े खेती करने वाले अब खुद खेती नहीं करते हैं, उस खेत को कटौती पे दे देते हैं कि भाई ये 10 बीघा 10 एकड़ जमीन है, आप इसको बोएं जोतें जो मर्जी आप करें, इसको आप मुझे हर फसल में 10 कुंटल गेहूं 10 कुंटल धान दे देना, बस मुझे इससे मतलब नहीं है, पैदा हो या ना हो, बारिश हो या ना हो, जमीन सींची जा रही है नहीं जा रही है, खाद डाले जा रहे हैं कि नहीं डाले जा रहे, मुझे इससे मतलब नहीं है, बस मैं आपको दे रहा हूं और मुझे जो है हर फसल 10 कुंटल धान 10 कुंटल गेहूं देना है। तो ये कटौती वाली जो तिजारत जो है खेती है ये बिल्कुल सूद हो गया। ये भी अब जाहिर की बात है, बेचारा बारिश नहीं हुई नहीं पैदा तब भी 10 कुंटल देना उसको, उसके पल्ले तो कुछ नहीं पड़ा, उसको पैसा देना है या धान देना है गेहूं देना है। और ज्यादा पैदा हो गया, चलो कभी ज्यादा हो गया लेकिन अक्सर बेशतर कमी होता है, कभी कीड़े मकोड़े लग गए, कभी कोई मसला हो गया, कभी बारिश नहीं हुई, कभी आंधी तूफान आ गया, उसके ऊपर मुसीबत ही मुसीबत है। लेकिन अगर वही खेती जिसको आप कहते हैं ना आधी आधी पे लेन देन करें कि आधा आपका आधा हमारा, जो उसमें लगेगा हम आपको देंगे, लेंगे खाद देंगे पानी देंगे सब कुछ देंगे, पैदा हो जाएगा आधा आपका आधा हमारा, ये जायज दुरुस्त है? या इसी तरह से आप उसको कह दें किसान को भाई ठीक है आप इसको 3 हिस्से में तकसीम कर लीजिए, एक हिस्सा मुझे दे दीजिए, एक हिस्सा खेत के उसमें लगा लीजिए और एक हिस्सा आप का है, ये भी जायज दुरुस्त है? लेकिन कटौती वाली चीज बिल्कुल जायज दुरुस्त नहीं, बिल्कुल हराम है। और सूदी कारोबार और सूदी लेन देन है, इसमें इंसान को कभी नहीं पढ़ना चाहिए, इंसान को हमेशा इससे बचते रहना चाहिए। और इसी तरह से इसमें भी ये चीज आ जाती है कि जो लोग गिरवी रखते हैं अपने चीजों को अपने खेतों को, उसमें भी बहुत ही खतरनाक मामला है कि लोग अपने खेत को 1 बीघा दे दिया 50,000 रुपए लेकर के, अब वो 50,000 5 साल तक अगर वापस नहीं करेगा तो गिरवी लेने वाला शख्स उसको 5 साल तक जोतता है और बोता है और उसकी फसल को खाता है। गिरवी लेने वाले शख्स के लिए जायज और दुरुस्त नहीं है कि उस गिरवी रखी हुई चीज का वो इस्तेमाल करे, वो इस्तेमाल नहीं करेगा, वो जमानत के तौर पर आपके पास रखा है और जमानत के तौर पर रखा वक्त मुतय्यन हो गया, अब आप उसको बेच करके या उसको किसी तरह से आप उसको इस्तेमाल ना करें, उसको दे करके अपनी कीमत ले बकिया पैसा उसको दे दे, या उसको राजी करें भाई आप मुझे पैसा दे मुझे नहीं चाहिए, वक्त मुकर्रर खत्म हो गया, जमानत जो आपकी थी वो खत्म हो गई। लेकिन इसमें भी बहुत सारे भाई हमारे मुलव्वस है कि गिरवी लेते हैं जमीनों को और उसको खूब इस्तेमाल करते हैं, बल्कि कोशिश करते हैं ना वापस करता पैसा तो अच्छा ही था, 50,000 कौन सी बड़ी बात है, सऊदी में रहने वाले बहुत सारे भाई करते हैं इसमें, बहुत सारे लोग इसी पर निगाह होती है कि कौन सा शख्स गिरवी रख रहा है, कौन सा शख्स गिरवी अपनी जमीन को दे रहा है जिसको मैं जोतूं बो और खाऊं और पैसा वापस ना करता तो बहुत अच्छा होता। मेरे भाइयों और दोस्तों इससे बचना चाहिए, ये बहुत ही खतरनाक मामला है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन हम लोगों को कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जितनी बातें हमने कही हैं उस पर जो है हमें भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए और आपको भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जब आप यहां से उठ के जाएं तो अपने गिरेबान में झांक करके देखें कि मैं किस मुकाम पर खड़ा हूं, मैं किस जगह खड़ा हूं, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं भी खून की नहर में जाके डूब जाऊं, कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरा भी निकाह मेरी मां के साथ हो रहा हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम भी जो है उसी लानत के शिकार हो रहे हो जहां अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन लोगों पर लानत भेजी है। यहां से उठ के जाए तो गौर करें फिक्र करें, और ये गौर और फिक्र अगर नहीं करेंगे तो यकीन जानिए जिंदगी अगरचे बड़ी खुशनुमा नजर आती है दुनिया में, आखिरत की जिंदगी तबाह हो जाएगी। ब
बर्बाद हो जाएगी और आखरत की जिंदगी अगर वहां किसी को खसारा हो गया, वहां अगर नुकसान हो गया तो वहां दोबारा आपको मौका नहीं मिलेगा कि आप अच्छे काम करें। आप सूद तर्क कर दें, खाना पीना तर्क कर दें, छोड़ दें, वहां तो खलास जिंदगी बंद हो गई आपके मरने के बाद। अब आपको आपके अमलों का हिसाब देना पड़ेगा। इसलिए यहां से उठ के जाए तो गौर करें, फिक्र करें और उम्मीद करता हूं कि मेरे वो भाई जिसमें मुलव्वस है वो इसको तर्क करेंगे। जो भाई यहां मौजूद नहीं है उनकी जिम्मेदारी है कि जो यहां मौजूद है कि वो उन तक इस बात को पहुंचाएं, उन तक इस बात को वहां तक ले जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बल्लिगु अन्नी मरवाया, अगर एक आयत भी आपको मालूम है तो लोगों तक पहुंचा दो। ये हमारी जिम्मेदारी है, आपकी जिम्मेदारी है कि आप इस चीज को मालूमात के जरिए से जब आपको पहुंच गई बात तो आप दूसरों तक पहुंचा दें। बात लंबी हो गई है वरना मैं आपको और बहुत सारी बातें बताता और ऐसी बातें बताता कि जो आपने शायद सुनी होगी लोगों से, लेकिन हर आदमी के कहने का अलग अंदाज होता है। मैं आपको ऐसी ऐसी बातें बताता जो भी कुरान और सुन्नत की कई बातें रहेंगी, लेकिन वक्त मुहद्दद था इसलिए मैं यहीं पर अपनी बात खत्म करता हूँ। अल्लाह से दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन हम लोगों को जब तक जिंदा रखे, ईमान पर जिंदा रखे, इस्लाम पर जिंदा रखे, हलाल खाने के अल्लाह ताला तौफीक दे, हराम कारी से महफूज रखे, सूद से महफूज रखे, सूदी कारोबार और लेन देन से अल्लाह ताला महफूज रखे। इसी तरह से अल्लाह ताला जितनी भी किस्में सूद के उन तमाम चीजों की जिस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत भेजी है उससे हम लोगों को भी दूर करे, जो हाजिर है उन पर भी अल्लाह ताला उसे भी दूर करे, जो गायब है अल्लाह ताला उन पर भी दूर करे। अल्लाह से दुआ अल्लाह ताला हम लोगों को तौहीद परस्त बनाए, मौहिद परस्त बनाए, कुफ्र और शिर्क की गलासतों से महफूज रखे और खात्मा तो ईमान पर हो, इस्लाम पर हो, तौहीद पर हो। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।